ناسور کا لفظ عام طور پر بہت سی ایسی بیماریوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جن میں جسم کے کسی حصے کے خلیے بغیر کسی کنٹرول کے بڑھنا اور پھیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ غیر معمولی خلیے یعنی کینسر سیلز عام خلیوں کی طرح کام نہیں کرتے اور نہ ہی صحیح خلیوں جیسا برتاؤ کرتے ہیں۔ کینسر کے بارے میں لوگوں کو بہت ساری غلط انفارمیشن بھی ہے، ہم اس کو بھی ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے۔ کینسر ایک ایسی بیماری ہے کہ جو عام متعدی یا انفیکشس بیماریوں کی طرح نہیں ہے۔ یہ جسم میں، عام زبان میں ہم اس کو رسولی کہتے ہیں، ایک رسولی کی طرح اکثر بڑھتا ہے اور وہ رسولی جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں بھی پھیل سکتی ہے۔ اس کے پھیلنے کے کئی طریقے ہیں، یہ ڈائریکٹلی بھی ٹریول کرتی ہے کہ جسے ہم لوکلی ایڈوانسڈ کینسر کہتے ہیں، جب کینسر جہاں پر ہوتا ہے وہاں پر بڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ دوسرا ایک کامن طریقہ عام طرح کے کینسرز میں ہے بلڈ بانڈ میٹاسٹسز، یعنی خون کی گردش کے ذریعے اور خون کی نالیوں کے ذریعے کینسر کے سیلز جسم میں باقی جگہوں پہ ٹریول کرتے ہیں اور وہ جسم کے کسی بھی اور حصے کو بھی افیکٹ کر سکتے ہیں۔ ایسا یوزلی تب ہوتا ہے، کینسر جسم کے دوسرے حصوں کو تب متاثر کرتا ہے کہ جب جہاں پر اس کا اثر شروع ہوا ہو وہاں پر اس کا علاج نہ کیا جائے۔ ہر کینسر جسم میں نہیں پھیلتا، اور اگر اس کا بر وقت علاج کیا جائے تو اس کے پھیلنے کو اور اس کی لوکل جگہ کو بھی کمپلیٹلی کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ عام صحت مند خلیے پرانے یا مردہ خلیوں کی جگہ پر کرنے کے لیے بڑھتے اور تقسیم ہوتے ہیں، لیکن ناسور کے خلیے یعنی کینسر سیلز بلا ضرورت اور بغیر کسی کنٹرول کے بڑھتے ہیں۔ پیدائش میں تسلسل کی وجہ سے کینسر سیلز ارد گرد کو متاثر کرنے والا ناسور بن جاتا ہے اور دوسرے اعضاء کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے، اور عمومی خلیے پیدا ہی نہیں ہوتے یا ضائع ہو جاتے ہیں۔ کیوں ہوتا ہے؟ ایک بہت وائڈ سوال ہے۔ ڈفرینٹ طرح کے کینسرز کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں، لیکن جو کامن ہم اپنی زبان میں انہیں رسک فیکٹرز کہتے ہیں، وہ عوامل کے جن کی وجہ سے کینسر ہونے کا رسک بڑھ سکتا ہے، وہ اس طرح سے ہیں کہ سموکنگ، سگریٹ نوشی ایک بہت کامن پرابلم ہے ہماری سوسائٹی میں، اور یہ کئی طرح کے کینسرز کا رسک بڑھاتی ہے، جس میں منہ اور زبان کے کینسرز ہیں، گلے کا کینسر ہے، لنگز یا پھیپھڑوں کا کینسر ہے، اور ایون پیٹ کے بھی کئی کینسرز اس کی وجہ سے پھیلتے ہیں۔ ایک اور کامن چیز کے جو کینسر کا رسک بڑھاتی ہے وہ الکوہل بھی ہے، شراب نوشی، یہ بھی کینسر ہونے کا رسک سموکنگ کی طرح بڑھا سکتی ہے، اور مختلف طرح کے کینسرز بڑھتے ہیں۔ ریڈ میٹ، یعنی کہ جو عام گوشت، جو جانوروں کا گوشت، چکن کے علاوہ جو ہم کھاتے ہیں، وہ اگر آپ بہت زیادہ تعداد میں کنزیوم کریں تو، یعنی کہ آپ بہت زیادہ کھائیں تو، وہ بھی پیٹ کے کئی طرح کے کینسرز کا رسک بڑھاتا ہے۔ جب ہم ان چیزوں کی بات کرتے ہیں کہ وہ کیوں ہوتا ہے اور وہ چیزیں جو رسک بڑھاتی ہیں، اسی طرح ہم ساتھ یہ بھی بات ضرور کریں گے کہ وہ کیا چیزیں ہیں کہ جو اس کا رسک کم کر سکتی ہیں۔ بہت کم ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہم آپ کو بتائیں کہ آپ یہ کریں گے تو آپ کو کبھی کینسر نہیں ہوگا، لیکن ایک ہیلدی لائف سٹائل کہ جس میں آپ ریگولر ایکسرسائز کریں، یعنی کہ فزیکلی ایکٹیو رہیں، کوئی نہ کوئی ورزش یا کھیل یا کوئی سیر روزانہ باقاعدگی کی آپ کرتے رہیں، اپنے وزن کو کنٹرول میں رکھیں، سگریٹ نوشی یا شراب نوشی سے اجتناب کریں، اور ڈائٹ کے اندر صرف گوشت کا استعمال نہ کریں، پھل اور سبزیوں کا بھی استعمال کریں، تو زیادہ تر ریسرچ میں یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ عادات آپ کے کینسر ہونے کا رسک کم کرتی ہیں۔
एक और चीज़ जो रिस्क के हवाले से डिस्कस किया जाता है वो है फैमिली हिस्ट्री या हेरिडिटरी कैंसर्स। ज़्यादातर कैंसर्स जो हैं वो उनको हम अपनी ज़बान में स्पोरैडिक कहते हैं, वो किसी को भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ कैंसर्स ऐसे हैं कि जिनकी एक बहुत स्ट्रॉन्ग हम अपनी ज़बान में उसे एसोसिएशन कहते हैं, यानी कि वो कुछ फैमिलीज़ में रन करते हैं, और उसकी वजह यूजुअली ये होती है कि जीनियाती लेवल पे कुछ ऐसे तब्दीलियां आती हैं कि आपकी कैंसर होने का रिस्क बढ़ जाता है। इन कैंसर्स में ब्रेस्ट कैंसर और अंडेदानियों का या ओवेरियन कैंसर्स शामिल हैं। इसके लिए कुछ प्रॉपर जेनेटिक काउंसलिंग की भी सर्विसेज हैं जो शौकत खानम में भी अवेलेबल हैं। आपके डॉक्टर भी आपको बता सकते हैं कि जिन खानदानों में वो प्रॉब्लम ज़्यादा कॉमन होती है वो अपना रिस्क कैसे कम कर सकते हैं, लेकिन हेल्दी लाइफस्टाइल और अपनी सेहत का खुद ख्याल रखना जो है वो एक कॉमन एडवाइस है कि जो हम हर किसी को देते हैं रिस्क कम करने के लिए। कैंसर आहिस्ता आहिस्ता भी बढ़ सकता है और तेजी से भी। बिल आखिर नासूर दूसरे आजा में दाखिल होकर इनके रेशों में फैलता है और जिस्म के दूसरे हिस्सों में फैलता रहता है। कैंसर के फैलने को मेटास्टासिस कहते हैं, यानी बार बार उभरने वाला रिकरेंट। ये आमतौर पर खून के बहाव के साथ या नसों के नजदीक गुदूद के जरिए फैलता है। कम नुकसान देह रसौलियाँ इन खुलियों की बनी होती हैं, जो कैंसर की खसूसियात के नहीं होते। ये ना बढ़ते हैं और ना फैलते हैं। जिस तरह कैंसर के खुलिये फैलते हैं ये बिलअमूम खतरनाक नहीं होते। कैंसर की अलामात बहुत डिफरेंट तरह की होती हैं और कैंसर की तशखीस पे डिपेंड करती हैं। जैसे अगर आपको ब्लड का कैंसर है तो अक्सर आपने सुना होगा कि लोगों को ऐसा बुखार हो रहा होता है जो सेटल नहीं हो रहा होता, या खून की कमी वाकया हो रही होती है कि जिसकी एपरेंटली और कोई वजह नज़र नहीं आ रही होती। और वो खून की कमी अक्सर इस तरह की होती है कि वो हम उसे कहते हैं कि आपकी CBC के सारे इंडिकेटर्स अफेक्ट होते हैं। आपकी हीमोग्लोबिन भी अफेक्ट होती है कि जो आपका सुर्ख खून है, और आपके खून के सफ़ेद खुलिए और जो आपके ज़र्रात होते हैं, सफ़ेद ज़र्रात प्लेटलेट्स एंड वाइट ब्लड सेल्स जो सफ़ेद खुलिए होते हैं वो भी कम होते हैं। ज़्यादातर ब्लड कैंसर्स में इसी तरह होता है। इसी तरह छाती के कैंसर्स में ज़्यादातर ख़वातीन गिल्टी के साथ प्रेजेंट करती हैं कि जो उनके ब्रेस्ट में होती है। इसी तरह अगर बोन कैंसर्स हैं तो लोग सवेयर बोन की दर्द, हड्डियों की दर्द, या एट टाइम्स फ्रैक्चर्स के साथ प्रेजेंट करते हैं कि जो बहुत मामूली किस्म की चोट के साथ भी हो जाते हैं। इन सब बातों का मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो सब लोग जिनको कोई गिल्टी होगी या जिनको फ्रैक्चर होगा या जिनको दर्द हो रही होगी उन्हें कैंसर ही है, लेकिन अगर आपको ऐसी कोई भी अलामात हो रही हैं कि जो परसिस्टेंट हैं और जो आम डॉक्टर की दवाई से जिन्हें अफाका नहीं हो रहा, तो उन्हें सीरियसली लेना चाहिए। ऑन्कोलॉजी में कैंसर के इलाज में ज़्यादातर कैंसर के स्पेशलिस्ट ये सजेस्ट करते हैं कि जो भी अलामात 2 हफ्ते से ज़्यादा अरसे तक रहें उन्हें ज़रूर एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर को दिखाएं। टेस्ट कौन कौन से हैं? टेस्ट कई तरह के हैं, वो कैंसर के ऊपर डिपेंड करता है। ब्लड कैंसर में जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कैंसर की तशखीस के लिए खून के टेस्ट करते हैं, और बोन मैरो जो हड्डी का गूदा होता है उसका टेस्ट करते हैं, और कुछ और स्पेशलाइज्ड टेस्ट भी हैं। इसी तरह कैंसर के डायग्नोसिस में एक बहुत कॉमनली यूज टेस्ट है बायोप्सी के नाम से, कि जिसमें हम जो मुतासरा रसौली या कोई हिस्सा होता है उसका एक छोटा सा टुकड़ा लेते हैं सुई के ज़रिए,
और ये बहुत मिनिमल तकलीफ वाला टेस्ट है, और उसको फिर हम खुदबीन के नीचे रख के देखते हैं कि उसके अंदर आया कैंसर सेल्स हैं या नहीं। इसके बारे में अक्सर लोगों को बहुत सी गलत फहमी होती है कि बायोप्सी कराने से मर्ज फैल जाता है या मर्ज नहीं था और बायोप्सी कराने से बन गया। ऐसा हरगिज़ कुछ नहीं है, ये सब मिथ्स हैं और गलत ख्यालात हैं जो लोगों में फैले हुए हैं। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट टेस्ट है और इसके बगैर अक्सर कैंसर की तशखीस जो है वो पॉसिबल नहीं होती। कैंसर की 100 से ज्यादा किस्में हैं। इनका नाम इंसानी जिस्म के उन रेशों की निस्बत से रखते हैं जो कैंसर से मुतासिर हों। मसलन एडीनोकार्सिनोमा इस किस्म का कैंसर है जिसका ताल्लुक उन खुलियों से है जो फेफड़ों और सीने की बाहरी दीवार से मुंसलिक हों। सार्कोमा ऐसा कैंसर है जो सख्त हड्डी के साथ रेशों में नमू पाता है। इलाज के बहुत से तरीके हैं और इलाज भी डिपेंड करता है कि आपकी तशखीस क्या है। जो कॉमनली यूज्ड इलाज के तरीके हैं वो तीन हैं, सर्जरी, कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी। सर्जरी में हम जो मुतासरा हिस्सा है उसको अगर हम निकाल सकें तो हम सर्जरी के ज़रिए उसको निकाल देते हैं, और ये काम एक एक्सपर्ट सर्जन को करना चाहिए। हर सर्जन कैंसर की सर्जरी नहीं कर सकता, सिर्फ वही सर्जन के जिसको कैंसर के बारे में एक्सपीरियंस हो कैंसर सर्जरी का, उसी से सर्जरी करानी चाहिए। सेकेंड तरीका इलाज है कीमोथेरेपी। कीमोथेरेपी किसी भी दवाई की तरह है जो कि ड्रिप में डाल के दी जाती है। कुछ खाने वाली कीमोथेरेपीज भी होती हैं बट ज़्यादातर ड्रिप में डाल के इंजेक्शन के ज़रिए दी जाती है, हर 3 से 4 हफ्तों पे दी जाती है, और उसके यूजुअली कुछ साइकिल्स की फॉर्म में दी जाती है, यानी हर 3 से 4 हफ्तों के बाद एक डोज लगती है। और 3 से 4 हफ्तों का गैप इसलिए दिया जाता है कि मरीज़ की बॉडी रिकवर कर जाए, क्योंकि कैंसर एक सख्त मर्ज है, उसका इलाज कीमोथेरेपी भी एक सख्त इलाज है, लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट्स मैनेज किए जा सकते हैं। लोगों के उसके बारे में भी बहुत से मिथ्स हैं, वो साइड इफ़ेक्ट्स ज़रूर हैं, बाल भी झड़ते हैं, लोगों को उल्टी और मतली की शिकायत भी रहती है, बुखार भी चढ़ता है क्योंकि कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो जाती है, लेकिन ये सब दौरान इलाज ही होते हैं। इसके लिए बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ अब अवेलेबल हैं जिनसे मैनेज किए जा सकते हैं, और इलाज के बाद ज़्यादातर इफ़ेक्ट्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और 100% बाल भी वापस आ जाते हैं। ख़वातीन अक्सर इस मामले में फ़िक्रमंद होती हैं। तीसरा तरीका इलाज रेडिएशन है, जो कि शुआएँ हैं। शुआएँ एक तकलीफ ना देने वाला तरीका है। शुआओं से किसी किस्म की दर्द या जलन नहीं होती है। लोकल जगह पे जहाँ शुआएँ दी जा रही हों वो कुछ अरसे के लिए डार्क पड़ सकती है या सख्त हो सकती है, लेकिन उसमें कोई तकलीफ नहीं होती, वो एक एक्सरे की तरह होती हैं। बचाव आ सकता है, जैसे कि हमने पहले कहा कि आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, और जो रिस्क फैक्टर्स वो अवामिल जो कैंसर होने का रिस्क बढ़ाते हैं, अगर आप उन्हें अवॉइड करेंगे तो आप अपना रिस्क कम कर सकते हैं। अगर हो जाए तो क्या करना चाहिए, मैं सबसे इंपॉर्टेंट एडवाइस ये है कि अपने कैंसर के स्पेशलिस्ट की एडवाइस को फॉलो करें। जो इलाज आपको बताया गया है उसे ज़रूर कराएं। अगर उसके बारे में आपके कोई शकूक व शुभात या कोई खतरात या कोई डर है उसको अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। कैंसर एक जल्दी तशखीस के साथ एक कम्प्लीटली काबिले इलाज मर्ज है, और इसका इलाज अगर मुकम्मल कराया जाए तो ज़्यादातर केसेस में मरीज मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि कैंसर कोई छूत की बीमारी है, एक से दूसरे को लग जाएगी, मरीज़ के खाने के बर्तन अलहदा कर देते हैं, बिस्तर अलहदा कर देते हैं, लोग हाथ मिलाने से गुरेज करते हैं। ये एक सही चीज़ नहीं है।
कैंसर एक से दूसरे इंसान को हाथ मिलाने से या बिस्तर शेयर करने से या साथ खाना खाने से या इवन साथ बैठने से, उसके साथ सांस लेने से नहीं लग जाता। ये ज़रूर है कि जब कैंसर के मरीज का इलाज हो रहा होता है तो उसकी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है। तो अगर आपको जुकाम खांसी या कोई यरकान की बीमारी है तो आप उस मरीज़ के पास जाने से परहेज़ करें, क्योंकि आप उसे इन्फेक्शन लगा सकते हैं। कैंसर का मरीज़ किसी को कुछ नहीं कह सकता। कैंसर के मरीज़ के साथ हमदर्दी से पेश आएँ और जितना आप उसे नॉर्मल रख सकते हैं उतना नॉर्मल रखें। इलाज के दौरान कुछ मरीज़ों को दफ्तर से या काम से छुट्टी लेने की ज़रूरत होती है, अगर इसकी ज़रूरत हो तो आपके डॉक्टर आपको रिकमेंड कर देंगे। कैंसर को फरोग उस वक्त हासिल होता है जब खुलिये गैर मामूली हो जाएं। खुलिये गैर मामूली किस तरह होते हैं, शाज़ो नादर ही वजह मालूम हो सकती है। कैंसर के फरोग में बहुत से मुहर्रिक होते हैं और इसमें तंबाकू नोशी और तंबाकू की दूसरी मसनूआत, इसमें कीमियाई अज्जा और धूप में ज्यादा रहने के असरात शामिल है। I would like to welcome you to the Shaukat Khanam Cancer Hospital Laboratory. I would just like to give you an overview. We have about 200 plus technologists, consultants, transcriptionists, phlebotomists, couriers, including management and collection center representatives and resident doctors working here in the lab. And this lab functions 24/7, 365 days in a year. We do about 300 to 350,000 tests in a month at the moment. This is our current load. So would you just like to come through? The lab is divided into two parts. One part is called anatomical pathology, where we are just standing. The other part is clinical pathology. Anatomical pathology basically performs tests on tissues.